प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब। आप देख सकते हो कि आज हम कैसे ड्राइवर यूनिट को बनाएंगे। पहले आप उसका नाट निकाल लीजिए। नाट निकालने के बाद आपको डायफ्राम को उसके ऊपर ठीक तरह से बिठाना है। अब आप देख सकते हो कि उसमें L2 है, उसमें ब्लैक लगाना है, ब्लैक वायर, और L1 में रेड लगाना है। अभी प्लास से थोड़ा टाइट कर दीजिएगा दोनों वायर को, उसके बाद अच्छी तरह से फिट कर देना। अब इसको आप ठीक तरह से फिटिंग कर दीजिए।
आपने देखा होगा कि हमने कैसे ड्राइवर यूनिट को बनाया। बनाने के बाद आप जब पहले उसे खोलेंगे, खोलने के बाद आपको सिर्फ ये करना है, डायफ्राम पिटाना है। डायफ्राम पिटाने के बाद L1 में रेड वायर, L2 में ब्लैक वायर लगा के आप उसे फिटिंग कर दीजिए। उसके बाद में आप उसे बैटरी से टेस्ट कर दीजिए। टेस्ट करने के बाद जब सही हो जाएगा तो ये ड्राइवर यूनिट रेडी हो जाएगा। दोस्तों, इस वीडियो पे ज़रूर कमेंट कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। हम आगे भी आपको इसी तरह वीडियो बना के देंगे।